नॉर्थ कोरिया के किम जोंग की कुछ अनसुनी बातें। नंबर 1, किम जोंग कहता है कि उसमें मौसम बदलने की अद्भुत ताकत है, पर चौंका देने वाली बात तो ये है कि वहाँ के लोग इस बात को मानते भी हैं। नंबर 2, हर देशों की तरह नॉर्थ कोरिया में भी चुनाव होते हैं, बस फर्क इतना है कि उन चुनावों में किम जोंग और उसकी फैमिली खड़ी हो सकती है। नंबर 3, किम का परिवार सालों से नॉर्थ कोरिया पर राज कर रहा है, इसीलिए उस देश में धर्म नाम की कोई चीज ही नहीं है। मतलब नॉर्थ कोरिया 100% एक नार्थिक देश है और वह लोग अपना भगवान मानते हैं तो वो सिर्फ किम जोंग है और वो ही उन लोगों का करता रहता है। वैसे अगर आप इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में इस गोलू के लिए 2 बार जरूर लिखना।